हेलो बच्चों, ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो महिंद्रा ट्रैक्टर खड़ा है बच्चों। वाह! आज देखो बच्चों, ये मिनी ट्रैक्टर खेत में आया है महिंद्रा ट्रैक्टर। वाह! और ये क्या बच्चों, ये देखो यहाँ पर कौन सा ट्रैक्टर आया है बच्चों। ओ वाह! ऐसा ट्रैक्टर आया है बच्चों, बहुत बढ़िया। और ये क्या, अरे ये तो देखो बच्चों, एक पंजाबी ट्रैक्टर, ये भी देखो खेत पे आकर खड़ा हो गया। और ये देखो यहाँ पर स्वराज ट्रैक्टर। बच्चों, आज तो खेत पर सभी ट्रैक्टर आए हुए हैं। क्यों आए हैं बच्चों? अरे ये क्या, खेत पर ट्रॉली नहीं लाए क्या बच्चों? ट्रॉली कहाँ है मिनी ट्रैक्टर की? अरे ये देखो बच्चों, एक ट्रॉली तो यहाँ खड़ी है। वाह! और इसके पीछे अरे यहाँ तो एक मेड़ बनी हुई है। और ये देखो इसके पीछे एक और ट्रॉली महिंद्रा ट्रैक्टर की। वाह बच्चों, दो दो ट्रॉलियाँ। लेकिन बच्चों, हम तो सिर्फ एक ट्रॉली को जोड़ेंगे, क्योंकि दूसरी ट्रॉली तो मेड़ी के दूसरे पार खड़ी है। कोई बात नहीं है, इसको जोड़ेंगे बच्चों। वाह! और इसमें बच्चों खेत से मिट्टी भी भरेंगे मेड़ के पास से। ये देखो, वाह! ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली तो भर भी गई। चलो मिनी ट्रैक्टर लेकर के जाओ जाओ जाओ। वाह! देखो बच्चों, एक ट्रैक्टर एक ट्रॉली लेकर गया है। अब बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली कहाँ है? ओहो देखो, ये भी मेड़ के पास खड़ी हुई है। और ये देखो दूसरी वाली ट्रॉली मेड़ के दूसरी तरफ खड़ी है। कोई बात नहीं है बच्चों, हम तो एक ट्रॉली लेकर जाएंगे। ये देखो, एक ट्रॉली को ही जोड़ा है बच्चों हमने तो। चलो इसमें मिट्टी भी भरेंगे। ये देखो, वाह! ये देखो बच्चों, मेड़ के पास से हमने एक ट्रॉली भर दी। चलो मिनी ट्रैक्टर एक ट्रॉली लेकर जाओ, क्योंकि तुम्हारी दूसरी ट्रॉली दूसरी मेड़ के पास खड़ी है। जाओ जाओ, लेकर जाओ, धीरे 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 धीरे। अरे वाह! गया बच्चों एक और मिनी ट्रैक्टर। अरे यहाँ तो देखो बच्चों, एक और मिनी ट्रैक्टर है। वाह! इसकी ट्रॉली कहाँ है बच्चों? अरे ये देखो, मेड़ के पास में खड़ी हुई है। और देखो दूसरी तरफ, मेड़ के दूसरी तरफ तो एक और ट्रॉली इसके जैसी दिखने वाली। कोई बात नहीं है बच्चों, हम इस मिनी ट्रैक्टर में तो इसकी एक ही ट्रॉली को जोड़ेंगे। चलो बच्चों, इसी को जोड़ेंगे हम तो। ये देखो, मज़ा आ गया। चलो इसमें भरेंगे बच्चों। ये देखो खेत से मिट्टी मेड़ के पास से। वाह! ये देखो बच्चों, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, एक ट्रॉली तो हमने भर दी। ये मिनी ट्रैक्टर भी एक ट्रॉली लेकर जाएगा, क्योंकि एक ट्रॉली दूसरी तरफ खड़ी है। लेकर जाओ एक ट्रॉली। जाओ मिनी ट्रैक्टर, धीरे धीरे। वाह! बहुत बढ़िया। अब देखो बच्चों, यहाँ तो एक और मिनी ट्रैक्टर खड़ा है बिना ट्रॉली के। इसकी देखो बच्चों, ये देखो मेड़ के पास एक ट्रॉली खड़ी है। और दूसरी तरफ ये देखो दूसरी ट्रॉली। इसको तो नहीं लेकर जाएंगे बच्चों, इसको ही लेकर जाएंगे। चलो इसको जोड़ेंगे पहले। वाह! और इसमें बच्चों खेत की मेड़ के पास से मिट्टी भरेंगे। ये देखो, और भरेंगे। वाह! और भरेंगे बच्चों। ये देखो, वाह! बच्चों, हमने ये ट्रॉली को भी भर दिया है। एक ही ट्रॉली लेकर जाएगा ये मिनी ट्रैक्टर भी। चलो मिनी ट्रैक्टर एक ही ट्रॉली लेकर जाओ। सभी मिनी ट्रैक्टर एक एक ट्रॉली लेकर गए हैं। जाओ जाओ। वाह! देखो बच्चों, मिनी ट्रैक्टर एक एक ट्रॉली ले गए। और मेड़ के पास तो एक एक ट्रॉली और खड़ी है। इनको किसी और दिन लेकर जाएंगे बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय बच्चों, मिलते हैं।